इसीलिए प्लेन में बैठने के बाद एरोप्लेन मोड ऑन करना पड़ता है, क्योंकि देखो होता क्या है, जब भी एरोप्लेन हवा में उड़ता है तो वह नीचे टावर और एयरपोर्ट से कनेक्ट रहता है, जिससे लोग पायलट को बताते रहते हैं कि भैया अगले 5 मिनट में बादल आएगा, उसके ऊपर से निकल जाना, फिर एक एरोप्लेन आएगा, उससे कट मार के निकल जाना, मतलब ऐसे ही कुछ गाइड करते रहते हैं। इसी दौरान किसी ने अपना एयरप्लेन मोड ऑन नहीं करा, वह मोबाइल अलग अलग टावर से कनेक्ट होता जाएगा, यानी एयरप्लेन इतना तेज उड़ रहा है तो मोबाइल अलग अलग कनेक्शन ढूंढेगा। वह मोबाइल वाली कनेक्शन वेव और पायलट वाली कनेक्शन वेव के बीच दखलंदाजी करेगी, जिससे पायलट को सिग्नल नहीं मिल पाएगा तो प्लेन जाकर कहीं छपाक हो जाएगा।